نحمد و نصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نیاز ستیش ایکٹی صاحب شکریہ آپ نے میرے مطابق چند الفاظ کہے میں اس کے قابل نہیں ہوں میں آج کی اس کارن میٹنگ جو کہ جلسہ عام کی شکل اختیار کر چکی ہے کہ صدر نیائے کی عزتوں کے لائق محترم المقام جناب مشتاق احمد گوسی صاحب ریٹائرڈ سیکٹری آزاد حکومت ریاست جموں و کشمیر آج کی اس تقریب کے مہمان خصوصی میرے قائد شہید محمد مطلوب انقلابی کے فرزند عظیمت جناب محمد ولید انقلابی صاحب امیدوار قانون ساز اسمبلی حلقہ کوریٹا میرے نہایت ہی عزتوں کے لائق شیر کشمیر جناب چودھری محمد یاسین صاحب کے لخت جگر جناب عامر یاسین صاحب سٹیج پر تشریف فرما ممبر آزاد جموں کشمیر بار کونسل عبدالقیوم شاکر ایڈوکیٹ صاحب پیپلز پارٹی کے رہنما جناب چودھری لیاقت صاحب آف بھائی تھنا پیپلز پارٹی کے رہنما میرے بھائی جناب یعقوب حیدر صاحب ڈاکٹر یعقوب حیدر صاحب اور اس طرح آج کی اس کارنر میٹنگ میں بے شمار ہمارے مہمان وکلا صاحبان جابر شاہ صاحب پرویز افتخار ایڈوکیٹ صاحب رحمان ایڈوکیٹ صاحب اور عامر بشیر انقلابی ایڈوکیٹ اس کا جی تو کرتا ہے کہ یہاں بشیر صاحب سے لے کے آخر تک بیٹھے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنوں کا شکریہ ادا کروں لیکن وقت بہت قلیل ہے میں سمجھتا ہوں کہ آج کا یہ عظیم الشان جلسہ کرجائی کے بلند و بالا مقام پر جس طریقے سے انعقاد پذیر ہوا اس پر میں جناب ماسٹر طفیل صاحب جناب مسعود ایڈوکیٹ صاحب اور محمود صاحب ماسٹر طفیل صاحب کے بیٹوں دنیال اور فیصل صاحب کا دل کی گہرائیوں سے میں شکریہ ادا کرتا ہوں میرے دوستوں اور بھائیوں آج اس جگہ پر ہم کھڑے ہیں جتنا یہ مقام اونچائی میں بلند و بالا ہے اسی طرح کرجائی کی ایک اپنی تاریخ ہے اور اس تاریخ کے اندر آج جس سین میں ہم کھڑے ہیں یہ چودھری اطاعت صاحب جو اندر تشریف فرمایا اللہ تعالیٰ ان کو غری کے رحم ان کو لمبی زندگی عطا کرے ان کا سایہ جو عطا دیر ہمارے سروں پر قائم رکھے ان جیسے لوگوں کی وجہ سے یہ کرجائی نہ صرف بلکہ وادی بلا کی ایک اپنی تاریخ ہے میں بہت اختصار کے ساتھ آج کے منتظمین طفیل صاحب آپ کو اور آپ کے تمام ساتھیوں کو جو اخراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ آج آپ نے انتخابی جلسہ جو کہ کافی دنوں کے بعد انتخابی مہم جو پورا حلقہ کے اندر ولید انقلابی صاحب کی قیادت میں آپ کارکنوں نے تنیوٹ سے لے کر ججوٹ بادر تک اور ججوٹ بادر سے لے کر برادی کالا تک مہم چلائی اس میں بھرپور شرکت کی اور بڑھ چڑھ کر حصہ لیا یہ مہم الیکشن 2021 کی اپنے اختتامی مراحل میں شامل ہو رہی ہے آپ کارکنوں نے جس جوان مردی کے ساتھ حوصلے اور استقامت کے ساتھ ولید انقلابی کی انتخابی کمپین چلائی میں آپ کو اس پر بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور جو میں آپ کو بات کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے تاریخ کے اس کوریٹا کی تاریخ کے اس نازک موڑ پر آپ نے ولید انقلابی اور پاکستان پیپلز پارٹی کا ساتھ دے کے محمد مطلوب انقلابی شہید کے ساتھ وفاداری کا جو ثبوت دیا میں اس پر میرے پاس وہ لفظ نہیں کہ میں بیان کر کے آپ کا شکریہ ادا کر سکوں میرے دوستوں اور بھائیوں میں جو ہے تھوڑا سا میں اس سیاسی استاد کا شاگرد ہوں جو
सियासत के अंदर, आजाद कश्मीर की सियासत के अंदर एक बड़ा वाजा और कटोक मौकफ रखने वाला शख्सियत थी, जो हमसे जुदा होगी और उसके बाद आपने और हम सब ने मिलकर उनके मिशन को जारी सारी रखने के लिए, उनकी जगजेत को जारी सारी रखने के लिए मोहम्मद वलीद इंकलाबी को अपना कायद और अपना उम्मीदवार यहां से चुना। हमने जो मोहब्बत और वफादारी का जो सबूत दिया आप लोगों ने, इसके जिम्मे में मैं जो बात गुजारिश करना चाहता हूं कि 2006 के इलेक्शन को अगर मैं बयान ना करूं तो मोहम्मद मतलूब इनकलाबी की सियासी जदोजहद और उनके सियासी पसे मंजर पे आप जो है वो समझ नहीं सकेंगे। यहाँ पर 2006 में जब मोहम्मद मतलूब इनकलाबी शहीद में इलेक्शन लड़ा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट पर इलेक्शन लड़ा और जो हमारे उम्मीदवार यहाँ पे थे वो पार्टी छोड़ गए, और उस वक्त नाजुक वक्त में मोहम्मद मतलूब इनकलाबी ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का टिकट लेके यहाँ से इलेक्शन लड़ा और भरपूर तरीके से वो इलेक्शन तो हम ना जीत सके लेकिन हल्के की सियासत मतलूब इनकलाबी ने जीत का दिखाई। फिर इसी तरह 2011 का इलेक्शन, फिर 2016 का इलेक्शन और फिर आज 2021 का इलेक्शन हम जिस मुश्किल तरीन हालात में डाल रहे हैं, अपने कायद के जो है वो अदम मौजूदगी में लड़ रहे हैं, हमारे कायद जो हमसे अचानक जुदा आ गए उनकी अदम मौजूदगी में लड़ रहे हैं, और मैं समझता हूं कि इस नाजुक वक्त में भी आपने जिस तरह पीपुल्स पार्टी का साथ दिया, आपने जिस कदर वलीद इनकलाबी का साथ दिया, आपने वफादारी की तारीफ रकम की। मेरे दोस्तों और भाइयों, मैं ये कहना चाहता हूं कि इस हलका के अंदर एक तरफ वफादारों की पॉलिटिक्स है और दूसरी तरफ बेवफाओं का एक टोला है। मोहम्मद मतलूब इनकलाबी की कब्र के साथ आप बेवफा जो है वफा करने जा रहे हैं और मुझे पूरी पूरी उम्मीद है, और मैं आपको ये खुशखबरी सुनाना चाहता हूँ, जिस तरह हलका के अंदर जोश और खरोश है, जिस तरह हलका के तमाम कबाइल के लोगों ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शमूलियत अख्तियार की है, कोई वजह नहीं है कि वलीद इनकलाबी 25 तारीख को कामयाब ना हो। आपने और हमने मिलके इस पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इस झंडे को, इस जो है प्लेटफॉर्म को हमने बचाना है। मैं मुश्ताक दोस्ती साहब आपका और आप जो तमाम लोग स्टेज पर बैठे हुए हैं, यह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का सरमाया है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो है मैं इस मौका पर मोहतरम मास्टर फकीर मोहम्मद साहब को खराज अकीदत पेश न करूं तो पीपल्स पार्टी की तारीख जो है वो मुकम्मल नहीं हो सकती। मेरे भाइयों और दोस्तों, बेशुमार लोगों ने यहाँ पर वफा की दास्तान रकम की है, पीपल्स पार्टी की बुनियादों के अंदर जो है मास्टर फकीर मोहम्मद साहब से लेकर जो है एक आम कारकुन तक की जो है जदोजहद और जो है खिदमात शामिल है। पीपल्स पार्टी की इस जदोजहद के अंदर मोहम्मद मतलूब इनकलाबी की जो है तगड़ो और मेहनत से लेकर जो है वो तौसीफुल्ला जलाल शहीद और फारूक शहीद की जो जदोजहद शामिल है। इस पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कोई दुनिया की ताकत खत्म नहीं कर सकती। इस पीपल्स पार्टी को खत्म करने के लिए 2006 में भी लोगों ने कहा कि मतलूब इनकलाबी को लाना है, और एक ऐसे शख्स को मतलूब इनकलाबी के मुकाबले में खड़ा किया जिसने वाकई मतलूब इनकलाबी को हराया लेकिन मतलूब इनकलाबी की सियासत को ना हरा सका। आज वही जो दोबारा प्रैक्टिस दोहराई जा रही है, आज मकयान के अंदर जावेद भटानवी के मुकाबले में एक छोटे से बच्चे को जो है वो लाकर जावेद भटानवी का रास्ता रोकने की कोशिश की जा रही है। मेरे दोस्तों और भाइयों, मैं जो बात कहना चाहता हूँ, पीपल्स पार्टी का रास्ता न वलीद इनकलाबी का कोई रास्ता रोक सकता है, न जावेद भटानवी का कोई रास्ता रोक सकता है, और रास्ता रोकते रोकते मतलूब इनकलाबी आपके दिलों में मर के भी अमर हो गया, और जो लोग रास्ता रोकते रहे वो जिंदा होकर भी आज सियासी मौत मार चुके हैं। फिर कहे शायद ने कहा, मैं मर कर भी मोहम्मद मतलूब इनकलाबी के लिए कहा, मैं मर कर भी बज़्बे वफा में जिंदा हूँ।
मैं मरकर भी बज़्बे वफा में जिंदा हूँ, तलाश कर मेरी महफ़िल, मेरा मज़ार ना फूट। ये मतलूब इंकलाबी शहीद के लिए शायर ने कहा था। इसी तरह आज जहाँ तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और अलका खोरेटा के अंदर मतलूब इंकलाबी का नाम जिंदा है, और जहाँ जाओ मतलूब इंकलाबी तो जब तक सूरज चांद रहेगा मतलूब इंकलाबी तेरा नाम रहेगा नारे बज रहे हैं। और ये नारे जब तक इस सरकार के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक अजला का कुन जिंदा है, उस वक्त तक मामन मतलूब इंकलाबी और पीपल्स पार्टी को कोई जख्म नहीं कर सकता। यहाँ पर बड़े बड़े बरादरियों के बड़े बड़े कदम कटे हुए, बड़े बड़े बरादरियों के नाम पर बड़े बड़े लोगों ने जो है वो अपने अपने भेंट लगाए, लेकिन यहाँ पर हमेशा पता पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की होती रही है। और इंशाल्लाह 25 जुलाई को भी फतह दलित इंकलाबी की होगी। कई भाई का लाल दलित इंकलाबी को नहीं आला सकता। हमारे मेरे दोस्तों और भैयों, एक और मौत में आपको गुजारिश करना चाहता हूँ, लोगों को जमीन खरीदने के लिए, लोगों की वफादारियों को खरीदने के लिए चंद नस्ल बाद आपके इलाके में खड़े हैं, उनका हमने मिल के रास्ता रोकना है। और 25 जुलाई को तीन के इंतजामी निशान पर मोर लगाकर हमने पूरी आजाद कश्मीर के अंदर ये मैसेज देना है कि ये कामयाबी हमने मोहम्मद मतलूब इंकलाबी की कब्र के नाम करनी है। मैं बहुत ज्यादा वक्त ले लिया, मैं एक बार फिर आपसे ये गुजारिश करना चाहूंगा कि आप का इंतजामी निशान क्या है? आपका इंतजामी निशान, आपका निशान मतलूब इंकलाबी का निशान, तीर कर जीत का निशान, दलित इंकलाबी का निशान, आप सबका निशान मैं लाने कर जाई आपकी मोहब्बतों का, आपके जज्बों का जो है वो शुक्र गुजार हूँ। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिंदाबाद, दलित इंकलाबी जिंदाबाद, मेरा शहीद कायद मोहम्मद मतलूब इंकलाबी जिंदाबाद, आप तमाम कारकुन पैदाबाद।